एक यहूदी था जो हुजूर से बड़ी नफरत करता था, यहाँ तक कि अगर किताबों में कहीं मोहम्मद लिखा हुआ देखता तो उस नाम को तुरंत मिटा देता था। लेकिन जब अल्लाह ने हिदायत बख्शा तो उसी नाम से इस कदर मोहब्बत हो गई कि नबी करीम से मिलने के लिए मदीना आ गया। अब वो हुजूर की जियारत करने के लिए बड़ा बेचैन था, लेकिन अफसोस के ऐसे वक्त में आया कि नबी करीम का विसाल हो चुका था। वो यहूदी हजरत मौला अली के पास जाकर कहने लगा कि मुझे हुजूर के बदन मुबारक का कोई कपड़ा दिखाइए। कपड़ा मिलने के बाद पहले उस यहूदी